अप्लाई नाउ, सेलेक्ट लैंग्वेज हिंदी, अप्लाई नाउ हिंदी। तो ये आ गया हमारे अप्लाई फॉर ट्रांसक्राइबर पोजीशन, ये टेस्ट है तो इसे पास करना पड़ेगा दोस्तों। चलिए देखते हैं। टोटल 10 क्वेश्चन है और 10 क्वेश्चन को मैं सही करता हूँ। तो पहला में आएगा फाइल को रिपोर्ट करना। CV और FB के बीच मुख्य अंतर क्या है? CV में दोहराव और हकलाना शामिल नहीं होता, जबकि FB में होता है। वक्ता द्वारा उच्चारित ध्वनि हमेशा होती है उसी पंक्ति पर और वर्तमान काल में। आप संयोजक शब्दों को कब हटा सकते हैं? जब कोई वाक्य लंबा हो जाता है। पहला, निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनिक घटना सही ढंग से कहती है? मौन। थर्ड नंबर, C नंबर, निम्नलिखित में किसे फिलर शब्द माना जाता है? ओम यानी मतलब। 7 नंबर का वक्ता आएगा। निम्न से स्पीकर लेवल का उचित प्रयोग कौन सा है? वक्ता। यदि वक्ता अपने नाम की बतनी बताता है तो सही ट्रांसक्रिप्शन क्या होगा? 7 राजचिता। वक्ता। जब आप निश्चित हैं कि कौन बोल रहा है तो निम्नलिखित में से कौन सा वक्ता लेवल सही होगा? तो थर्ड नंबर, C नंबर ऑप्शन सही होगा। पहला दोस्तों, खुद का कंफर्म कर देंगे।